हेलो एंड वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग एंड आई होप आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स आज हमने प्लान किया था हम आहरबल जाएंगे। तो हमारे साथ और 4 बंदे जुड़ने वाले हैं, तो उन्हीं के साथ हम जाएंगे। तो फिलहाल अभी हम घर से निकलेंगे, तो आगे मिलते हैं रास्ते में। तब तक के लिए स्टे ट्यून। 1 hour later. तो फाइनली गाइज अब हम यहाँ ऊपर टॉप पे पहुँच गए हैं। तो अभी 12 बज गए हैं दिन के। तो अभी थोड़ा टाइम लगेगा आहरबल तक। फ़िलहाल आप यहाँ से जो व्यू दिखता है आहरबल का, तो फ़िलहाल आप वो देखिए। तो मैं आपको पूरा का पूरा वो दिखाऊंगा। आप देखो कितना खूबसूरत नज़ारा यहाँ से दिख रहा है। तो लुक सी। तो भाई यहाँ से जो व्यू दिख रहा है ना, कसम से कतई जहर है। अब आप पूरा जो व्यू है यहाँ पे देख लो। फिलहाल वीडियो में बने रहें, क्योंकि आगे बहुत ही मज़ा आने वाला है। आगे हम आपको बहुत ही नेचुरल थिंग्स जो हैं वो दिखाएंगे और आपके साथ सब कुछ शेयर करेंगे। जो आगे हम देखेंगे या हमारे साथ जो भी होगा, तो जो सीन होगा वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है, वीडियो के साथ बने रहें और देखते हैं आगे क्या होता है। तो चलिए और चलते हैं। 1 hour later. तो गाइज़ अभी यहाँ थोड़ी देर तक हम रुकेंगे, थोड़ा सा शूट करेंगे यहाँ पे फ़ोटोज़ वगैरह और थोड़ी सी रील्स यहाँ पे बनाएंगे। तो फ़िलहाल तब तक आप थोड़ा सा व्यू देखो और जो हम मतलब यहाँ एंजॉय करेंगे वो आपको दिखाएंगे। A few moments later. तो फ़िलहाल न्यारो अस यहीं पर ब्रोट कुन। तो मैं वो ब्रोट कुन क्या गश्त ति करो तो शेयर। तो चलते हैं आगे और जो सीन होगा वो आपके साथ शेयर करते हैं। तो वीडियो में बनिए रहेगा, आगे और भी मज़ा आने वाला है। तब तक के लिए स्टे ट्यून। जो बंदे आ रहे हैं यहाँ से, वो कौसरना गए, तो इनको पूछेंगे आपको कितने दिन हुए वहाँ, तो कैसा मज़ा है आपको वहाँ। तेल क्या छुता ऐस मुतलिक वन ऐसा को खिस तो रंग से जो पन्ने फोटो तुले और भी छु हाला। चलो शुक्रिया शुक्रिया। चलिए चलिए, हैव अ नाइस ट्रिप। 6 दिन उससे पिछले। तो फ्रेंड्स ये जो बंदे हैं इनको 6 दिन हुए कौसरना गए थे। तो ये बोल रहे हैं कि बहुत ही मज़ा आया हमें वहाँ। तो फ्रेंड्स फाइनली हम अपनी डेस्टिनी पे आ गए हैं आहरबल। तो हम पहुँच गए हैं वहाँ आखिर। तो अब यहाँ हम रुकेंगे शाम तक, तो फिर घर जाएंगे। तो आपको पूरा सीन दिखाएंगे जो हमारे साथ होगा। तो स्टे ट्यून। A few moments later. फाइनली यहाँ अंदर हमने थोड़ा सा शूट किया और थोड़ा सा पेट पूजा भी यहाँ किया। तो अभी यहाँ थोड़ा हम शूट कर रहे हैं। तो आप यहाँ का सीन अब देखो अंदर का।
तो चलिए और आप भी देखो यहाँ अहरबल का जो पूरा व्यू है वो आपको दिखाएंगे, तो स्टे ट्यून। फ़िलहाल हम कुछ खा लेते हैं, तो उसके बाद देखेंगे क्या होता है। स्टे ट्यून, तब तक वीडियो। तो फ्रेंड्स, अभी हम यहाँ होटल में आ गए हैं, कुछ खाएंगे। पहले हमने बिरयानी 5 यहाँ पे ऑर्डर की थी, अब उसी का वेट कर रहे हैं, तो उसके बाद देखेंगे आगे क्या होता है। तो फ़िलहाल पहले कुछ हम खाते हैं, तो उसके बाद आगे देखेंगे क्या होता है। फाइनली अभी हम यहाँ वाटरफॉल के पास आ गए हैं, तो अब हम यहाँ पूरा जो सीन है इसका वो दिखाएंगे सिनेमैटिक शॉट्स के थ्रू। तो गाइस, अभी यहाँ बारिश हो रही है बहुत ज़्यादा, तो हम ये जो वीडियो है यहीं पे हम एंड करेंगे। तो चलेंगे अब घर यहाँ से। तो हम रुकते हैं यहाँ पे थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ बारिश जो हो रही है इसके लिए हम यहाँ पे ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर सकते हैं, तो अभी हम फ़िलहाल यहाँ से जाएंगे। तो अब हम वीडियो को यही एंड करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे आज का व्लॉग जो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो हमारी चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, हमारी अगले आने वाली व्लॉग जो है सबसे पहले आपको पहुँचे। फ्रेंड्स, चलते हैं।